एक बार एक एयरप्लेन अमेरिका जा रहा था, जिसमें कई यात्री सवार थे, जिनमें एक शक्तिशाली बंदर भी था। सभी नीले आसमान में उड़ान का आनंद ले रहे थे। तभी अचानक विमान डगमगाने लगा और इंजन में आग लग गई। यात्री घबरा गए, चीखने लगे। पायलट भी बेबस था। तभी वह शक्तिशाली बंदर उठा, पायलट को हटाकर खुद कंट्रोल में बैठ गया। उसने समझदारी से विमान को संभाला और बड़ी बहादुरी से सुरक्षित लैंडिंग करवाई। सब लोग चकित रह गए और उसकी जय जयकार करने लगे।